हाय दोस्तों, क्रिएटिव हैक चैनल की और एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ आप घर पर कैसे बहुत ही चीप प्राइस में एक वाटर हीटर को बना सकते हो। दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स और लाइव हैक से जुड़ी हर वीडियो पाने के लिए। आप सभी दोस्तों से आशा करूँगा इस वीडियो को ध्यान से समझना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को देखते हैं। ये वीडियो एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए है, आप ऐसा घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों हमें चाहिए एक प्लास्टिक जार जो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस जार की ढक्कन को हम ओपन कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों जार को साइड में रख देते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें चाहिए 2 ब्लेड। दोस्तों ये ब्लेड आपको मार्केट में 2 रुपये में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों इसे भी हम साइड में रख देंगे। उसके बाद दोस्तों हमें चाहिए ये वायर। दोस्तों देख सकते हो इस वायर के साथ प्लग कनेक्ट है। सिंपली दोस्तों इस वायर को हम खोल लेंगे। उसके बाद दोस्तों इस दोनों वायर को हम कटर की मदद से छील लेंगे। तो चलिए दोस्तों इसको कटर की मदद से छील देते हैं। उसके बाद दोस्तों इस ब्लेड के साथ एक वायर को कनेक्ट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों पहले इसको कनेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों हम एक वायर को ब्लेड के साथ कनेक्ट कर लिए। तो चलिए दोस्तों दूसरे वायर को भी कनेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों हमने दोनों वायर को ब्लेड के साथ कनेक्ट कर दिए। उसके बाद दोस्तों इस दोनों वायर को हम इस जार के अंदर रख देंगे। तो दोस्तों वायर को जार के अंदर रखने से पहले इस जार में हमें पानी भरना है। तो चलिए दोस्तों इसमें पानी भर देते हैं। तो दोस्तों इस जार के अंदर हम पानी भर दिए। उसके बाद दोस्तों दोनों वायर को हमें आपस में लगाना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका घर का लाइन जो है शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो दोस्तों इस दोनों वायर को आपस में जोड़ना नहीं चाहिए, इस तरीके से आपको रखना है। तो दोस्तों ये काम जितना भी चीप है लेकिन ये बहुत ही डेंजर भी है। तो चलिए दोस्तों ये जो हमारा वायर का प्लग है इसको करंट के साथ कनेक्ट कर देते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों हमने प्लग को बोर्ड के अंदर सेट कर दिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को 5 मिनट के लिए पॉज कर देते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों हमारा जो वाटर है वो हमारा हीट हो चुका है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।